जैसे ध्रुव प्रहलाद
Parvar,
चढ़ाया बेड़े, आए ऑफर माई होल फैमिली. नो द क्वेश्चन इज विच फैमिली, नॉट मदर फादर सिस्टर ब्रदर हस्बैंड वाइफ चिल्ड्रन फैमिली, इट इज माइंड इंटेलेक्ट कॉन्शियसनेस फाइव सेंसेस ऑफ नॉलेज फाइव सेंसेस ऑफ एक्शन एंड दिस बॉडी. दिस इज योर रियल फैमिली. आई गिव दिस होल फैमिली टू यू. I offer this mind to you. I offer this body to you. I offer my senses to you. I offer my consciousness to you. It's not talking about the social or the biological family. I give myself to you. Beda means the big boat. I give my this whole family into the boat of worship, into the boat of devotion, into the boat of bhakti. Let my mind always think about you. Let my eyes always have your pure vision. Let my ears always hear your glory. This is the meaning of these lines. And Kabir Sahib says, Ram japo ji aise aise. Remember, do Sumiran of Ram the way through Prahlad japyo har jaise, the way the great child Bhakta Dhruv and the great Bhakta, again a child Prahlad, did the Sumiran of Hari. Let we be able to do that kind of devotion to small kids, age 6 years, age 9 years. They did the tapasya, they did the austerity, they got the divine darshan of a Hari. And Kabir says, let me learn a lesson from those great bhaktas and God bless me so that I can love you the way Dhruv loved you, the way Prahlad loved you. Jatis paave ta hukum manave. If you will order and if you will give the command, then my this prayer will get fulfilled. Is beede ko paar lagave. The boat of my mind, my life will gain nirvana, moksha. If you will desire so, then you will give me the power to break my bondages. Gur parsad aisi buddh samani. With the blessings of my master, with the blessings of my master, I will definitely gain that intellect. Chook gayi fir avan jani, and I'll be out of this cycle of birth and death. Kau Kabir bhaj sarang pani. O Kabir, do Sumiran, remembrance of the Lord Urvar. Par sab eko dani, who is yours in this world and who will be yours in the other world too. You are never left alone. Deen dayal parose tere. With great devotion Kabir ji is saying, ay Prabhu tu dayalu hai, tu deeno ka rakshak hai, aur main deen hoke teri sharan mein aaya hoon. और प्रार्थना करता हूं कि तेरे ही भरोसे पर, तेरे भरोसे पर मैं अपना जीवन तुझे समर्पित करता. प्रेम से इस पंक्ति को अब सब लोग मिलके गाएंगे. दीन दयाल परो तेरे परो से
इंसानों पर भरोसा करना चाहें, इंसान की फितरत ऐसी है, या तो वो धोखा दे देगा, या वो बिछड़ जाएगा, या वो मर जाएगा। भाई बड़ा प्यार करता था, पर वो किसी और देश, तुम किसी और देश। भाई बहुत प्यार करता था, मर गया। एक जमाने में भाई बहुत प्यार करता था, अब जमीन के चक्कर में लड़ पड़ा। समझ रहे हो? तीन सिचुएशंस। पीपल गेट एंग्री, दे लीव यू। पीपल गेट ग्रीडी, दे लीव यू। पीपल गेट सेपरेटेड बिकॉज ऑफ डिफरेंट कॉन्टिनेंट्स एंड कंट्रीज, हेंस द सेपरेशन हैपेंस एंड people die. Well, if you would have died first, then they would be saying this, they have left us. Because now you are alive, hence you say, my nani, my daddy, my grandfather, my mama, my chacha, my so, my so, my so. And so, friend, relative, teacher, sometimes guru is no more, right? Then lot of pain is there. So the mind has a bad habit of clinging. You know, like an adhesive. You put an adhesive on one plank and on the wood, join it, it sticks there. You can put an adhesive liquid on a marble, on a stone, put it on the concrete, fix it, it stays there. It should ideally. You are getting this much? Patthar jodna hai, adhesive lagaya, joda, jod gaya. Lakdi ka kuch saman humne joda, jod gaya. Phir अलग करना भी चाहें तो मुश्किल हो जाता है, तोड़ना पड़ता है कभी कभी, कभी कभी उखड़ भी जाता है, पर कभी कभी, sometimes. Your mind has a free flowing adhesive liquid running in it. So whomsoever you meet, you are stuck.
My mummy, my papa stuck. अच्छा, एक संत है, वो भी किसी माँ के घर जन्मता है, वो भी किसी बाप के घर जन्मता है। क्या वो स्टक होता है? गुरु नानक देव के मन में भावना आई कि मैं उदासी उदासी अर्थात यात्रा, तीर्थ यात्रा पर जाऊं। पिताजी को कहते हैं कि मैं जा रहा हूं, माँ को कहा मैं जा रहा हूँ। माँ रोए, पिताजी गुस्सा हुए कि साधुओं को रोटी खिलाने तक की बात थी तो ठीक था, अब ये घर बार छोड़ के कहाँ जाना चाह रहा है? पत्नी है तेरी, दो पुत्र हैं तेरे, तुम कहाँ जाना चाहते हो? बहुत समझाया, नहीं माने। फिर उन्होंने, आपकी जो बहन थी उनका नाम नानकी था, तो नानकी से कहा कि कभी कभी जो चीज़ माँ बाप नहीं कर सकते ना, वो बहनें कर लेती हैं। तो उन्होंने इनको आगे कर दिया कि तुम कुछ करो। तो बहुत सोचती हैं, उनके पति का नाम जयराम जी था, जयराम जी से भी चर्चा करी कि कैसे ही इसको रोकें, ये जाए नहीं। तो उन्होंने कहा एक ही तरीका हो सकता है, पिता को संतान का मोह होता है, संतान बांध सकती है, तो इसके दोनों पुत्रों को, श्रीचंद और लक्ष्मीचंद जो दो पुत्र हैं नानक के, उनको सिखाया कि जब पिताजी को तुम देखो तो उनकी टांगों से चिपक जाना और रोना और कहना हम आपको जाने नहीं देंगे। छोटे छोटे बच्चे जब ऐसा बोलेंगे, कौन सा बाप है जिसका दिल नहीं पसीज जाएगा? तो गुरु नानक देव तो अपना झोला उठा के अपने दोस्त और सेवक बालाजी और मर्दाना के साथ तैयार हैं निकलने को, कि छोटे छोटे लक्ष्मीचंद और श्रीचंद आए और गुरुदेव के टांगों से लिपट गए और रोने लग गए कि पिताजी हम आपको जाने नहीं देंगे, हमको किसके भरोसे छोड़ के जा रहे हो? अब नानक तो गुरु हैं, ज्ञानी हैं, योगी हैं, बच्चों के मुंह से ये बात जब निकली किसके भरोसे छोड़ के जा रहे हो? तो गुरुदेव कहते हैं एक अच्छे पिता की तरह पुत्रों के साथ बैठ गए और उनका हाथ पकड़ के कहते, जिन्होंने तुम्हें मेरे पास भेजा है ना, उनके भरोसे छोड़ के जा रहा। किसने भेजा? बोले बुआ जी ने भेजा। तो बोले आपकी बुआ जी हमारी बहन नानकी और आपके फूफा जयराम जी, उन्हीं के भरोसे आपको छोड़ के जा रहे हैं। बच्चे तो बच्चे, उन्होंने आंसू पोंछ लिए, जाके बुआ जी को चिपट गए, बुआ जी आपके भरोसे छोड़ के जा रहे हैं। कितने वर्षों शहर शहर, गांव गांव, जंगल जंगल गुरु नानक यात्रा करते रहे, धर्म का प्रचार करते रहे, सत्संग सुनाते रहे। और उनकी जो खासियत थी वो ये थी कि वो गाते बहुत खूब थे। एक जब रूहानी रूह, एक संत, एक आप सद्गुरु जब राग रागनियों को छेड़ता है और संगत के लिए मर्दाना जी रबाब साथ में लेके चलते थे, और जब गुरु की मौज आती थी, दिल में लहर उठती थी, तो कहते थे मर्दाना छेड़ रबाब, और मर्दाना की अंगुलियां रबाब की तारों को छेड़ती और रबाब इस तार के साज में से इतने सुंदर खूबसूरत स्वर निकलने लग जाते कि दूर दूर तलक आवाज फैल जाती, और इस संगीतमयी रबाब के वातावरण में फिर गुरु नानक के मुख से ये बोल झड़ते, गीत झड़ते, वाणी झड़ती,
और वो किसी श्रोता को नहीं सुना रहे होते थे। जंगल में चिड़ियां हैं, तोते हैं, मोर हैं, हिरण हैं, क्या वो उनको सुना रहे? नहीं। क्या वो मर्दाना को सुना रहे? नहीं। क्या वो बालाजी को सुना रहे हैं? नहीं। फिर किसके लिए गा रहे हैं? तो वो कहते थे उनके ही शब्दों में, जैसी में आवे खसम की बाणी तैसड़ो ज्ञान करी वे लालो। जैसी परमात्मा मेरे अंदर लहर उठाते हैं, वैसे शब्द मेरे मुख से निकलते हैं, तो मैं नानक नहीं बोल रहा हूं, ये परमात्मा ही मुझसे बोल रहा। इसीलिए हम ये नहीं कहते हैं कि ये गुरु नानक की वाणी है, हम कहते हैं ये परमात्मा की वाणी है। बहुत लोग गुरु शब्द का अर्थ कभी कभी सीमित कर देते हैं, पर गुरु शब्द का अर्थ बहुत विस्तृत है। इट इज वेरी वेरी वास्ट, वेरी वास्ट। हु इज अ गुरु? That who is ever conscious, that who is the reality, that who is omnipresent, alone can be guru.